अरे भैया दोस्तों, लाइट इस ठीक कर दो ना, वीडियो ये को मेरे पूरा अंदर देखिए, तार डाल मजा के आने मेरा वाला करंट है। खींच लेंगे। हेलो सर, मैं बिजली विभाग के। ये हर मिनट पर लप्पा मार कर लाइट काट ले रहा है, क्या बात इकट्ठी नहीं हो रही है तुझसे? सर देखिए, हम लाइट इसलिए काटते हैं क्योंकि अगर ज्यादा देर लाइट रहती है तो तारें गर्म पड़ जाती हैं। जब तारे गर्म पड़ रही है तो तू बिजली ठंडे पानी से क्यों नहीं बना रहा है? अरे पागल आदमी, तारों पे लोड ज्यादा है इसलिए लाइट कट रही है। जब गीली लाइट भेज दोगे तो लोड तो होएगा ही। हम कह रहे हैं भैया तुम 2 मिनट सुखा लो। धन्य तेरे अब्बा का कच्चा नहीं है जो सुखा के भेज दो। और पहले तो तू ये बता, तूने अपना बिल जमा करा? लो, टूटी फूटी लाइट का कौन जमा कर रहा? टूटी फूटी? और जैसे ये झटके मार रही है, इसे बनाने से पहले इसमें 2 बूंद पोलियो की डाल ले करो। अरे तेरा दिमाग तो ठीक है। जिस हिसाब से तुम लाइट के झटके मार रहे हो, मेरा पंखा कंफ्यूज हो गया, ये दोपहर से उल्टा चल रहा। तो इसमें हमारी गलती थोड़ी। पापा, पंखे में से खाली गुनगुन की आवाज आ रही है। ले तुम्हारी लाइट ने पंखा पागल ही कर दिया।